खांसी एक ऐसी दस्तक जो जिस्म को हिलाकर रख देती है। जब सर्दी, फलों, इन्फेक्शन या धूल फेफड़ों पर असरअंदाज होती है तो ये तकलीफ शुरू हो जाती है। गले में जलन, सीने का बोझ, बलगम और सांस की कमी हर अलामत एक खतरे की निशानदेही करती है। मगर हर अंधेरी रात के बाद सुबह होती है। गर्म मशरूबात, शहद, भाप और आराम शिफा की पहली किरण साबित होते हैं। और जब डॉक्टर की रहनुमाई मिल जाए तो खांसी भी खामोश हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब